अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आज मैं प्याज और लहसुन का अचार तैयार करने लगा हूँ। तो सबसे पहले आपने 3 प्याज लेने हैं, इधर से काट देना है। ये देख लो ऐसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये प्याज का अचार माशाल्लाह बहुत ही अच्छा बनता है और चावलों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दोपहर के खाने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पहले आपने इधर से ऐसे काटना, ठीक है। ज़्यादा मोटा काटना, ज़्यादा बारीक नहीं काटना इसको। ये देखो इस तरह ना, इस तरह काटना है। इसको धोना नहीं है। तो अब इसको इस तरह ना अलग-अलग कर लेना। ये देखो इस तरह हाथ से ना, हाथ की मदद से इसको ऐसे अलग-अलग कर लेना, ठीक है। 5-6 मिर्चें मेरे पास, तो डंडली इसकी उतार लेनी है। इसके हमने ये देखो 4 पीस करने हैं एक मिर्च के। ये देखो इस तरह, ठीक है। इस तरह आपने ना इसके 4 पीस करने हैं। ये भी इसी बॉल में हम डालेंगे, ठीक है। और ये लहसुन है मेरे पास, ये बड़े हैं। मैंने इसको पहले उबाला है, उबाल के ना इसका पानी उतार दिया है। आपने भी जब डालना है ना प्याज में, तो आपने उबाल के इसका पानी उतार देना है। तो इसके 2-2 पीस करने हैं। ये देखो ऐसे, ठीक है। ये ना समझिए कि प्याज में लहसुन की स्मेल आएगी, कोई स्मेल नहीं आएगी इसमें। 2-2 पीस करके ना, जो बड़े हैं ना उसके 2-2 पीस करने हैं आपने। ये देखो इस तरह, तो 2-2 पीस कर लिए। तो अब आपने एक दौरी लेनी है। दौरी में हमने 1 चम्मच जो है ना वो सौंफ डालनी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और 1 चम्मच हमने डालनी है कलवंजी, और 1 चम्मच मेथरे डालने हैं इसमें। और इसको हल्का सा कूटना है, ज़्यादा नहीं कूटना, इसको हल्का सा कूटना बस। जी मसाला ये मैंने इसको कूट लिया। अभी हम इसको करेंगे रोस्ट। फ्राई पैन में हमने ये डाल देना है। ये देखो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी हमने इसको ना हल्का सा ब्राउन करना है, मसाले को हल्का सा, बिल्कुल ज़्यादा नहीं करना। ये देखो। तो अभी हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑयल जो है ना वो ज़्यादा डालना है इसमें। ऑयल जब भी अचार में डालना है ना, तो आपने गर्म करके फिर डालना है। ठंडा ऑयल जो है ना वो अचार में नहीं डालना, हल्का सा गर्म करना है, उसको गर्म करके फिर डालना है। ये ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। तो अभी हम इसको थोड़ा सा ठंडा करना है, ज़्यादा गर्म नहीं डालना, सिर्फ हल्का सा नीम गर्म हो तो तब डालना है अचार में हमने। तो बाकी मसाले डालते हैं इसमें। आपने 4 मिर्चें पहले डाली हुई हैं, ये आपने जहन में रखना है। 1 चम्मच ना डालने इसमें नमक, ठीक है। लाल मिर्च, चिली फ्लेक्स जिसको बोलते हैं, डालनी। हल्दी इसमें आधा चम्मच हमने डालनी इसमें लाल मिर्च पिसी हुई। और 1 आधा चम्मच हमने डालना इसमें ज़ीरा, ठीक है। धनिया डालना इसमें, ऐसे पहले हाथ में डालना है। हाथ में डाल के मैंने साफ़ करके पहले ही रखा हुआ है। तो इसको ऐसे इस तरह मसल के ना फिर डालना। ये देखो, ये माशाल्लाह इस तरह आप अचार बनाएंगे ना तो आप याद करेंगे इंशाल्लाह, ये बहुत ही अच्छा बनता है। तो आइए अब इसमें डालते हैं ऑयल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़ारे देखो माशाल्लाह कितना, देखो अल्लाह की शान। ये देखो माशाल्लाह कितना प्यारा अचार तैयार हुआ है। तो आपने खुद इस तरह घर में अचार तैयार करना है, दोपहर के खाने में खाएंगे ना, यकीन करें आपको मज़ा आ जाएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। अभी हमने इसमें एक चीज़ और डालनी है, वो आखिर में डालनी है हमने, जब इसको जार में डालना है। प्याज का अचार हमारा तैयार हो चुका है, तो अभी हम जार में डालेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखो इस तरफ डालना। ये आखिर में हमने एक चीज़ डालनी अभी इसमें, वो डालना सिरका इसमें। ये देखो, इसको ज़ाया नहीं करना, सिरका पहले इसमें डालना है, ठीक है। ये देखो सिरका इसमें डालना 2 चम्मच, ज़्यादा सिरका नहीं डालना इसमें। अचार हमारा तैयार हो चुका है। इसको अच्छी तरह बंद कर लेना, अच्छी तरह मिक्स करना है। अचार मैंने मुकम्मल तैयार कर लिया, तैयार करके मैंने जार में डाल दिया। तो अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। ये आपका प्यार और मोहब्बत है आपकी। ओके, अल्लाह हाफिज़।